सो हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल पर बाय हक भाई हमार। आज संडे मॉर्निंग की जो शुरुआत मेरी हुई है यार, मॉर्निंग की तो बहुत ही बढ़िया हुई है। वही मैं दिखाने के लिए ये चाय बना रहा हूँ क्योंकि बहुत अच्छा लग रहा है यार। सुबह सुबह मुझे लगता है कि आप भी जगह करो सुबह जल्दी और ऐसे बाहर निकला करो नेचर के साथ, बहुत अच्छा लगता है यार। ओके सो तुम भी करो, मॉर्निंग जल्दी उठो और मतलब ऐसे नेचर का मजा लो यार। देखो ना यार कितना अच्छा है।